सो गाइज आपने टॉपिक पढ़ लिया होगा किस टॉपिक के ऊपर ये वीडियो बनने जा रही है। एंड गाइज फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम रियली सॉरी, इस बार वीडियो मैं सैटरडे को नहीं डाल पाया जस्ट बिकॉज मैं थोड़ा बिजी चल रहा था बहुत। जो वीक गया उसमें बहुत बिजी चल रहा था, इसमें वीडियो नहीं डाल पाया। आज मंडे था तो आज ही मैं ये जो पार्ट था ये पार्ट बचा हुआ था, उससे आगे आप जो देखेंगे वो सब दो वीक पहले शूट हो गया था। एंड ये वाला पार्ट मैं नहीं डाल पाया था, इस वजह से वीडियो इतनी लेट हुई। अगेन आई एम रियली सॉरी। तो गाइज अब आगे वीडियो कंटिन्यू करते हैं। सो गाइज मैं प्रणव शर्मा आप लोगों के लिए नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर हूँ। तो आज की वीडियो का टॉपिक होलसेल एंड रिटेल पे दोनों में बजी मिल रही है। प्राइस आपको आगे बता दिया जाएगा, वीडियो पूरी देखना आप। नंबर सारे पेट्स हैं और मैं भी एड्रेस भी बताता हूँ। सारे पेट्स आपको मिल जाएंगे। नंबर समीर भाई का डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा। एड्रेस की बात रही, जो लोग जमुना पार से हैं तो वो जानते होंगे चाचा नेहरू। चाचा नेहरू से 1 मिनट दूर ही पड़ता है, वहीं पे आपको शॉप का नेम तो अभी कोई नहीं लगाया है। नंबर से आप कॉल कर लेना और पूछ लेना कि आप चाचा नेहरू, आप गूगल पे डाल सकते हैं चाहो तो चाचा नेहरू हॉस्पिटल, वहाँ से आप कॉल कर सकते हैं। कॉल करके आप पहुँच जाएंगे उनके पास तक। और जो जमुना पार में रहते हैं वो बहुत आसानी से जानते हैं। आप अगर झील का जो चौक है, झील बोलेंगे, झील खुरंजा, और उससे पहले के चौक से आप चाचा नेहरू की तरफ जाएंगे तो आपको राइट हैंड साइड पे मिल जाएगी हिल पेट शॉप है, वही मेरे बहुत अच्छे नोन है, उनके ही थोड़ा सा आगे है। एंड गाइज एड्रेस बता दिया आपको और नंबर आपको मैं दे दूंगा। तो गाइज अब आगे आप वीडियो पूरा देखिए एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना गाइज। एंड जल्दी से गाइज 11 की करवा दीजिए, बहुत जल्दी। एंड गाइज कमेंट करना, अगर कोई भी कुछ रिलेटेड वीडियो बनानी हो आप ज़रूर बोल सकते हैं। एंड अगर कोई पार्ट समझ नहीं आया, कुछ मेरी पॉइंट समझ नहीं आया तो आप डिस्क्रिप्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। एंड गाइज वीडियो लाइक ज़रूर करना। तो गाइज अब आप आगे वीडियो देखिए। थैंक यू। मेरा नाम समीर है, मैं सोना वर्ल्ड आपका यूट्यूब पे दोबारा से ये आपका ये जो वीडियो बनवा रहा हूँ। आपने पहले ही बहुत अच्छा प्यार दिखाया और अब भी आप प्यार दिखा सकते हैं। क्यों? मैं आपको शौक करने के लिए दोबारा से वीडियो लाया हूँ मैं अपनी सोना वर्ल्ड पे। और ये आप यूट्यूब पे चैनल है, ये भाई साहब का हमारे, इनको लाइक करें और सपोर्ट करें। आप इनके लाइक में रहेंगे, सपोर्ट में रहेंगे, आप अच्छे अच्छे वीडियो और देख सकते हैं। मेरे पास सारे एनिमल्स और आपके बर्ड्स वगैरह सारे मिलते हैं। बाकी बैन आइटम सारी छोड़ के कोई बैन आइटम नहीं बेचता हूँ मैं। इलीगल आइटम कोई नहीं मिलेगी आपको, इलीगल आइटम कोई नहीं मिलेगी मेरे पास। बाकी आपको जो एक्सोटिक बर्ड्स में सब कुछ मिलेगा। होलसेल आज मैं लेकर आया हूँ, होलसेल में सिर्फ बजरी 350 का पेयर है, होलसेल में 290 का पेयर है। होलसेल है ये मेरा, और एनी टाइम आपके कनेक्शन में रहूँगा। बाकी आप जो है यूट्यूब पे चैनल पे देखें, सोना फील्ड पे यूट्यूब पे मेरी वीडियो आती रहेगी, आप देखते रहना। और मुझे लाइक, मेरे भाई को और मुझे साथ में लाइक करते रहो आप। रिटेल में आप लेंगे 300 का पेयर है छोटा साइज़, और बाकी बड़े 1.5 पेयर लेंगे 350 का साइज़।